Let's start with question number 4. It says cost of an article was 15,500. 450 were spent on its repair. If it is sold for a profit of 15%, find the selling price of the article. तो आपको cost price दिया हुआ है which is 15,500 और उसी के ऊपर उसके 450 रुपये लगे repairs के ऊपर. तो हमें क्या करना है, टोटल कॉस्ट प्राइस निकालनी है इसकी. तो टोटल कैसे निकलेगा, यू हैव टू ऐड 450 टू इट. तो इट विल बी 0, 5, 9 एंड देन इट वुड बी 15,950. टोटल कॉस्ट प्राइस आ गया आपका 15,950. नाउ दे आर सेइंग कि इफ इट इज सोल्ड फॉर अ प्रॉफिट ऑफ 15%. प्रॉफिट परसेंट कितना दिया हुआ है आपको, 15%. तो प्रॉफिट परसेंट विल बी इक्वल टू प्रॉफिट over CP into 100. So profit परसेंट आप कितना पुट करोगे, इट विल बी 15 क्योंकि दी हुई है वैल्यू हमें प्रॉफिट परसेंट की. प्रॉफिट हमें नहीं दिया हुआ तो आई विल कीप प्रॉफिट एज प्रॉफिट ओनली. CP हमें कितना दिया हुआ है 15,950 एंड मल्टीप्लाई इट विथ 100. और एक जीरो से एक जीरो आपका कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो बच जाएगा फिर भी. अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है तो 15 विल बी मल्टीप्लाइड विथ 1595 एंड 10 यू कैन ब्रिंग इट डाउन. तो आपका इट विल बी इक्वल टू प्रॉफिट. और 15 और 10 कैंसिल होके क्या हो जाएगा 3 एंड दिस विल बी 2. तो दिस विल कम इन डेसिमल. सो लेट्स सी, आफ्टर मल्टीप्लाइंग इट विथ 1595 and 3 we will get 4785 and dividing it with 2. So you are getting answer as 2392.5. प्रॉफिट हमें मिल गया. अब मैंने प्रॉफिट ही क्यों निकाला इस केस में और ये वाला फॉर्मूला ही क्यों यूज़ किया. तो सबसे पहले प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, SP माइनस CP इज इक्वल टू 2392.5. अब CP की वैल्यू तो नोन है हमें, इट इज 15,950 इज इक्वल टू 2392.5. नाउ व्हाट यू कैन डू इज यू कैन ब्रिंग 15,950 to the other side and add it. So after adding, what you are getting is 18,342.5. This is what you are getting as the selling price of the article. तो प्रॉफिट परसेंट वाला फॉर्मूला क्यों यूज़ किया, सबसे पहली बात नोट करने की ये है कि आपको प्रॉफिट परसेंट दिया हुआ था. ये देखो 15% दिया हुआ था ना प्रॉफिट, तो हमने वो लेफ्ट साइड पे पुट किया. प्रॉफिट हमें नहीं दिया हुआ था तो हमने नहीं पुट किया. CP हमें दिया हुआ था विच वॉज 15,950 एंड मल्टीप्लाइंग इट विथ 100. तो इससे क्या हुआ कि हमें किसकी वैल्यू मिल गई, प्रॉफिट की वैल्यू मिल गई. और प्रॉफिट की वैल्यू मिल गई, उसके बाद हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, सेलिंग प्राइस की, और मिल गई 18,342.5. and yes, this is the answer for question number 4. Now we'll be moving to question number 5.